दोस्तों फाइंडिंग मिसिंग वन चैप्टर नंबर 22 का यह 28वां वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 141 से 145 के बीच में सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 141, यह किस रूल को फॉलो कर रहा है उसको हम लोग ध्यान में देखिए। यह एक सर्किल दिया है, इसमें 3 संख्या दिया हुआ है। नीचे की दोनों संख्या को हम लोगों को ऐड करना है। तो 46 और 24 को ऐड करेंगे 70 हुआ। 70 को अपने तरफ से 2 से डिवाइड करेंगे। तो 70 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा 35। ठीक है, फिर 35 में अपने तरफ से 5 माइनस करें तो 35 में से 5 जाएगा तो 30 बचा, जो कि यहाँ की संख्या हुआ है। आप ध्यान दिए मैंने क्या किया, पहले इन दोनों संख्या को ऐड किए, ऐड करने के बाद अपने तरफ से 2 से डिवाइड किए और डिवाइड करने के बाद जो आंसर आ रहा है उसमें से अपने तरफ से 5 माइनस कर रहा है। 3 स्टेप हो रहा है, पहले ऐड कर रहा है, फिर अपने तरफ से 2 से डिवाइड कर रहा है, फिर अपने तरफ से 5 माइनस कर रहा है। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी हम लोग करके देखते हैं। दोनों को पहले हम लोग ऐड करेंगे। तब 15 और 23 को ऐड करिए, क्या होता है, तब 5 3 8 2 1 3 38 है। 38 को हम लोग फिर क्या करते थे, अपने तरफ से 2 से डिवाइड करते हैं। तो 38 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा 19, और 19 में से अपने तरफ से 5 माइनस करते हैं। ठीक है, सेम प्रोसेस में चल रहा है। तो 19 में से 5 माइनस किया तो क्या हुआ 14, तो जो ए वाली संख्या आ गया। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए अब हम लोग यहाँ पे आंसर लाएंगे। अब यहाँ आंसर लाने के लिए हम लोग लॉन्ग प्रोसेस नहीं जाएंगे, शॉर्टकट में प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे कोई ऑप्शन नंबर 2 पहले लेते हैं। ठीक है, 146, तो 146 रखेंगे। तो 146 और 48 को ऐड कीजिए, क्या होता है 148 और 48 और 146 को जब ऐड करेंगे तो क्या होगा 6 6 12 13 14 4 4 8 1 9 और 194। और 194 को अपने तरफ से 2 से डिवाइड करते थे, 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 9 दूनी 18 7 दूनी 14, 97 हो रहा है। और 97 में अपने तरफ से 5 माइनस करेंगे, तो 97 में से 5 माइनस करेंगे तो क्या होगा 92, जो कि ये ऊपर वाली संख्या आ जा रहा है। यानी कहने का मतलब है कि यहाँ ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर होगा। आप लोग सारे ऑप्शन रख के देख सकते हैं, लेकिन मैंने शॉर्टकट में बताया, इसलिए अभी बहुत सारे वीडियो बना चुके हैं, इसलिए आप शॉर्टकट ही ट्रिक आपको बताते चलूंगा। क्वेश्चन नंबर 142 देखिए, इस रो पे हम लोग ध्यान दीजिए। पहली 2 संख्या को हम लोग को ऐड करना है। तो 28 और 21 को जब ऐड करेंगे तो क्या होगा 9 और 4 49 होगा। और 49 में अपने तरफ से 2 ऐड करना है, ध्यान दीजिएगा, अपने तरफ से हम लोग 2 ऐड कर रहे हैं। तो 49 से 2 क्या हुआ 51, तो जो कि ये तीसरी वाली संख्या आ गया। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए यहाँ भी हम लोग अप्लाई करेंगे। तो 25 और 17 को हम लोग ऐड करेंगे। तो 25 और 17 क्या हुआ 7 5 12 2 1 42, और 42 में अपने तरफ से हमें क्या करना है 2 ऐड करना है। तो 42 2 44 हो गया, तो जो कि तीसरी वाली संख्या हो गया। इसी रूल को फॉलो करते हुए यहाँ पे हमें आंसर लाना है। तो 25 और 23 को ऐड करते हैं। तो 25 और 23 क्या होगा 48 हो जाएगा। 48 में अपने तरफ से हमें क्या करना है 2 ऐड करना है। तो 48 में 2 ऐड करेंगे तो क्या होगा 50, तो यहाँ पे क्या होगा 50, जो कि ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 143 देखिए, यह क्वेश्चन जो है हमें भ्रमित कर रहा है। भ्रमित मीन्स क्या कर रहा है कि 8 + 4 + -7 बराबर, इसको सॉल्व करके 39 आया है। जबकि हमको 8 4 12 होगा, 12 में से 7 घटाएंगे तो 5 होगा। यानी यह रीजनिंग है, मैथ नहीं है। रीजनिंग में क्वेश्चन देता कुछ और है, उसमें अपना तरफ से दिमाग लगाना पड़ता है, और दिमाग लगाकर हमें देखना पड़ता है कि यह किस प्रोसेस पे काम कर रहा है। उसी प्रोसेस को लगाकर हम लोग आंसर लाते हैं। तो देखिए, अब इसको हम लोग 39 जो आया है, इसको कैसे आया उसको ध्यान दीजिए। यहाँ प्लस को हम लोग गुना करते हैं, प्लस का चिन्ह बदल के हम लोग क्या किए गुना कर दिए। ठीक है, और ये माइनस का चिन्ह बदल के हम लोग प्लस कर दिए। अब कैलकुलेशन कीजिए, 8 चौका 8 गुना कर दिया, 8 चौका 32, और 32 में ये यहाँ प्लस कर दिया, 32 में 7 जोड़ेंगे तो क्या हो गया 39। समझ गए कैसे आया। उसी प्रोसेस को यहाँ पे भी लागू करते हैं। तो इस प्लस को हम लोग गुना करते हैं, इस माइनस को हम लोग प्लस कर देते हैं। तो 7 दूना 14, 14 में 6 जोड़ेंगे तो 20 आ जाएगा। अब वैसे ही हम लोग यहाँ भी आंसर लाएंगे। तो इस प्लस को गुना कर देंगे, इस माइनस को प्लस कर देंगे। 6 5 30, और 30 में 7 जोड़ेंगे तो 30 + 7 बराबर 37। यानी यहाँ क्या आंसर आएगा 37, जो कि ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 144 देखिए, यहाँ दे रहा है 29 × 72 बराबर, ये आंसर दे रहा है 9227।
इस आंसर पर ध्यान दीजिए, ये किस प्रोसेस पे चल रहा है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है 29 को हम लोग जस्ट उल्टा कर देंगे, तो 29 को हम लोग क्या लिखेंगे 92, ठीक है, उल्टा कर दिया 29 को, संख्या को उल्टा कर दिया। यहाँ पे क्या है 72, और 72 को उल्टा करेंगे तो क्या होगा 27, ठीक है। और फिर इन दोनों संख्या को एक साथ लिख देंगे, तो पहले 92 लिख दिए, ठीक है, और यहाँ पे 27 लिख दिए, तो क्या आ गया 9227, जो कि ये हो गया, समझ गए। यानी ये दोनों जो संख्या दिया हुआ है, संख्या को जस्ट उलट देना और सेम टू सेम लिख देना। जैसे 18 है तो 18 को 81 लिख सकते हैं, उलट दिया। 60 को 06 लिख दिया, आंसर आ गया। उसी तरह 90 है तो 09 लिख दिया, 52 है तो 25 लिख दिया, आंसर आ गया। अब उस वैसे ही यहाँ पे क्या करें 24 है तो 24 को क्या लेंगे 42 लिख देंगे, उल्टा कर देंगे, 4 और 2 यहाँ पे क्या है 8 9, तो इसको 9 8 लिख देंगे, यानी हमारा आंसर क्या आ जाएगा 4298, यानी ऑप्शन नंबर 1 ये सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 145, ये भी सेम ही है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है 6 है और यहाँ पे 17 है, संख्या को उलट देंगे, और उलटने के बाद ये लास्ट वाली संख्या को पहले लिख देंगे। तो 17 है तो 17 को क्या लिखेंगे, उलटेंगे तो क्या होगा 71 हो जाएगा, एक साथ को 7 1 हो गया। ये 6 है तो 6 को लास्ट में लिख दें, मतलब पहली वाली संख्या को लास्ट में लिख दें, यानी 716 हो गया। उसी तरह ये दोनों संख्या को देखिए, यहाँ पे 56 है तो पहले 56 वाले को उलट के लिखेंगे, तो 56 5 6 है तो इसको क्या लिखेंगे 6 5, और यहाँ पे 13 है तो 1 3 है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे 3 1, तो ये 65 31 हो गया। सेम उसी तरह इस संख्या को पहले लिखना है, तो 10 है तो 1 0, तो इसको क्या लिखेंगे 0 1, और ये 19 है तो 1 9 है तो इसको क्या लिखेंगे 9 1, यानी ये आ गया। अब वैसे ही प्रोसेस करके यहाँ पे आंसर लाएंगे, तो पहले हमको 27 को लिखना है, तो 27 का उल्टा क्या हो जाएगा 72, 7 2, और यह 32 है, उसके बाद 2 3 लिख देंगे, यानी 7223 इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों आशा करते हैं कि पांचों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, और ये सारे क्वेश्चन जो है गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग सारे वीडियो को देखिए। किसी भी वीडियो को अगर छोड़ दीजिएगा तो आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन एग्जाम में छूट जाएगा, इसलिए एक भी वीडियो को आप लोग नहीं छोड़िए, ठीक है। अगले वीडियो में मैं 5 क्वेश्चन लेकर आऊँगा और उसको सॉल्व करूँगा, तो अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।